लो भाई, मैं दोनों के पास आ चुका हूँ भाई। मैंने ड्राइविंग की वीडियो नहीं बनाई, तो मैं अब कल जब जाऊँगा तो वो वाली वीडियो बना के इसी में घेर दूँगा। यहाँ पर दोनों प्रैक्टिस कर रहे अभी। ये इसने लाइट लगवा रखी साइकिल पे, दिख रही है तो किसी को। वो आएगा की बारी है, पास में दे दिए तो इसकी छुट्टी होती है, फिर चलते हैं घर पे। आज भाई इतने दिनों बाद धुंध यहाँ से सामने वाला घर भी नहीं दिख रहा। इतनी ज़्यादा धुंध ही नहीं है। चलते सामने भाई लोग, हमें तक साइड है, सूरज भी आया हुआ है, लाइट भी चला रखी है आज। मैम गेट तो बिल्कुल दुनिया में, उधर भी रील बनाना भूल गया। उधर ऊपर सूरज आ रखे, सूरज देवता। चलिए भाई साहब, यहाँ ज़्यादा धुंध इस लाट साहब को छोड़ जाते, लाट साहब इधर कैमरे भी लगे हुए हैं। चलते हैं, खचम खैच बजा देते इसको, खचम खैच। इधर भाई और ज़्यादा, जब सामने बाइक जानी इसको गायब करता भी। देखो 1 2 और ये 3, बाइक होगी गायब, बाइक होगी गायब। अब किसी को दिख रही तो बता देना कमेंट करके। हमने बाइक धुंध में कर दी गायब। देवता चिक्कू, सामने बाइक थी, गायब कर दी। लाइट ही दिख रही है बस। ई रिक्शा मेरे को दिख रहा है, इसमें तो दिख नहीं रहा भाई। देखो मेरे को साफ बता रहा हूँ, दिखता हल्का हल्का दिख रहा है क्योंकि पास आ गए उसके। ये इतनी ज़्यादा धुंध है भाई इधर। भाई लास्ट सही नीचे लगे। चलते हैं घर फटाफट, धीरे धीरे चलाएंगे।
चले जाएंगे गाँव को चले जाएंगे। बेटा सामान दे भाई का बुलेट का। मिलना गया है तेरी बाट देख वो तेल क्या बंद होगा अपने हो है। कौन सा तेल अपा चले हाँ शाम को निकाल दीजिए खाट हो गया। उससे कर दिए के पीछे पति साहब है इसके उसके चंडीगढ़ जा रहा है यार।